एक दिन जंगल में बड़ी हलचल थी। टोपी तोते की शादी जो थी, रंग बिरंगे फूलों से पेड़ सजे थे, मोर नाच रहे थे और बंदर ढोलक बजा रहे थे। तोते ने लाल पगड़ी पहनी और उसकी दुल्हन चंचल तोती सुनहरी पंखों में सजी थी। हाथी बाराती बना, खरगोश ने मिठाई बांटी और मोर ने नाचकर सबका दिल जीत लिया। जैसे ही शादी के मंत्र पूरे हुए, तोता बोला, अब हम साथ उड़ेंगे जहां खुशियां होंगी। सबने ताली बजाई और आसमान में रंग बिरंगे पंखों की बारिश होने लगी। जंगल में पहली बार इतना सुंदर उत्सव हुआ। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।